सेकंड पीएचडी डॉक्टर थीसिस है, द सुप्रीम ट्रेजर
सुनोगे इस समय छोटा था क्योंकि पीएचडी के बहुत सारे रूल रेगुलेशन से बाहर में नहीं जा सकता जो छोटे रूम में करना पड़ा। यह जो प्रकाशित हो रहा है ये कम से कम चार वॉल्यूम में प्रकाश करेंगे, इसका फर्स्ट वॉल्यूम आज आ चुका है। ये पूरी वक्तों से दिखाया था और हारमोनी फ्लो आपके दिखाएंगे अभी। The first of all, the four questions of Acharyas, Prabhupada Saraswati Thakur, Srila Gaurakishore Das Swami Maharaj, Srila Bhakti Vinod Thakur, Srila Jagannath Das Swami Maharaj, but its Hindi edition has published. The second one, as you know, my second stage is the day of Vishnu Chaturthi, 26th May. I did my doctoral thesis, the second PhD, about 350-400 pages. Due to the so much hard and fast rule of PhD, I could not go beyond that boundary. But for publishing, I will publish very large volume. So about 4 volumes will come. So first volume has published. The first one is advance copy for everyone's available 24th of November. So my soul brother was very happy. So, I am sorry that I could not supply today. The page will supply 23rd line. So, it is available for 324. I want to request for second volume, Srila Gurudev will give me some picture. In that picture, Srila Gurudev is giving Samadhi to Srila Gurudev Sami Maharaj. Put his soul, this every way. That picture, I have to go for the medicine, I go very early. I don't know where I have dropped it. So if anyone mercifully returned me, I am promising I will refund them again after scanning the photo. And this copy will be over him. If you are feeling shyness, don't be shy. You can come to me and give me a scan. And I am promising in front of everyone, I refund the photo and give out this book. Hare Krishna. I think you understand my viewpoint because I need badly for my second volume. Hare Krishna. Harmonist. The rays of harmonist, the time of Prabhupada Saraswati Thakur, just published name of harmonist. The Guru published the ray of harmonist. He said, well, for everyone, there's so many very nice people articles there, they're available for everyone. One more request. You have lived here for so many days. So you are helping so much, each and every respect. But we have to give some donation to us. This is part of Govardhan. So after class, all of you can donate something. Either Tirtha Maharaj or Dhan Maharaj will be here. Or Damodar Maharaj, Goyibajan Maharaj, you can come and donate to us. This is Pandar. Because this is the last Pandar we have. आप लोग इतने दिन से कोई कमा कर रहे हैं रह रहे हैं, आप लोग इस अनुरोध है सब जगह आपको पांडा कर दिया। ये नियम है तीर्थ आने पर तीर्थ पुरोहित को कुछ देना पड़ता है, इसलिए आप लोग कुछ क्लास के बाद सिर्फ तीर्थ महाराज सतराज महाराज भव महाराज दामोदर महाराज जो लोग रहेंगे उनसे कुछ देके क्लास से जाएंगे। क्लास समाप्त के बाद चार पाँच दिन पहले मेरे पास एक फोटोग्राफ था श्रीपाद अप्रेस्को ने दिया था। जब गुरुदेव ने श्री भक्त स्वामी महाराज को समाधि दे रहे थे उस समय का फोटो था। स्वामी महाराज बैठे हुए नमन चालो बहुत फर्स्ट क्लास फोटो था। मुझे जल्दी वाली जाना था, मैं कहा अगर छोड़ा बाहर मुझे ध्यान नहीं है। यदि किसी को मिला होगा कृपया मुझे रिफंड कर दें। सेकंड वॉल्यूम बायोग्राफी के लिए चाहिए। मैं सबके सामने प्रॉमिस करता हूँ जिसको मिला हो मुझसे मिले, मैं फोटो स्कैनिंग और फोटो भी वापस कर दूंगा और जो एडवांस कर दिया है उसको पुरस्कार के रूप में दूंगा। हरे कृष्ण पंचा कल बदल भ्रष्ट
हम लोगों की एक विशेष तिथि है, जैसे गुरुवर्ग की तिथि आई है, कार्तिक के महीना में जैसे भगवान की तिथियां हैं, वैसे गुरुवर्ग की भी विशेष वर्ष की तिथियां हैं। उन तिथियों में जैसे हम लोगों के गुरु जी का पर्व श्री विक्रम महाराज जी का, श्री भक्तिवेदांत स्वामी महाराज जी का, और श्री भक्ति रखर श्री श्रीधर महाराज और श्री भक्ति श्रीरूप श्री धार्ति महाराज जी की तिथि मनाई गई, वैसे ही आज एक विशेष स्मरणीय तिथि है श्री श्री ओमेश्वर भक्ति प्रमोद पुरी गुरु स्वामी महाराज जी की तिरुधाम तिथि। इस कार्तिक के महीना में अभी बच्चे हम लोग व्रत लीला में प्रवेश किए हैं, राधा जी की चिंता में निरंतर खोए हुए डूबे हुए ऐसे भक्त वैष्णव जन जो कि मन प्राण हृदय सर्वस्व जैसे गुरु जी के चरणों में समर्पण किया वैसे भगवान के चरणों में। दुनिया के साधु पुरुष सभी देखे जाते हैं, कोई ब्रह्मलीन होने वाले, कोई परमात्मा में लीन होने वाले, कोई भगवान में लीन होने वाले, तो कोई साहित्य होने वाले, और कोई महाभारत के कृष्ण को मानने वाले, तो कोई वेद के, तो कोई पुराणों के कृष्ण को मानते हैं। पर श्री चैतन्य महाप्रभु जी की धारा में जो कि श्री चैतन्य गौड़ीय धारा है, इस धारा में जो गौड़ीय वैष्णव को लाए हैं, जिन्होंने अपना सर्वस्व मन प्राण हृदय सर्वस्व समर्पण कर श्री गुरु गोविंद राधा माधव की सेवा में जिन्होंने समर्पण किया है, ऐसे अनंत वैष्णव जन उनमें प्रभुपाद जी के गणों में एक अनंत वैष्णव जो की सृष्टिवाद भक्ति प्रमोद श्री गुरु स्वामी महाराज, जिनको हमने भी दर्शन किया, जिनकी अपार करुणा स्नेह वात्सल्य, जो निवृत्त होने पर भी उनकी लेखनी और कलम को भी बंद नहीं हुआ, निरंतर चलता रहा और अंतिम क्षण तक लेखक के रूप में एक बार जो कुछ लिखते हैं बात दूसरी बार देखने की जरूरत नहीं, ऐसे लेखक ठीक मंत्र विदों में भी कम नहीं कि गौड़ीय संप्रदाय के जितने भी मंदिरों में लिख की स्थापना हुई है उन स्थापना कार्य में दो गुरु लिखते और जिन दोनों ने प्राप्त किया इनसे हमने देखा महाराज जी को उन्होंने जाते समय बहुत दिया और वेद प्रतिष्ठा का सारा कार्य हम भी वहां पर बैठे बैठे सिद्ध थे, अब वे लोग बोल रहे तो इस प्रकार सारी महाराजों को दिखाए इस प्रकार के जो कि भगवान की स्थापना करनी है पूजा विधि विधान और सभी कार्यों में जो राधा कृष्ण की जो अनंत प्रेमी भक्त जो भी भक्त कहने से उन्हें को कहा जाता है साधु कहा जाता है जिनके अंदर 26 गुण है, जो भी भगवान कृष्ण का शरण लिए है 26 गुणों से युक्त वो है साधु भक्त, उन्हीं को कहा जाता है जो ऐसे अनंत गुरु से आस्थित मंत्र ले करके उनके हाथ से धोकर सेवा किया करते हैं भक्ति कर रहे हैं उनको भक्त कहा जाता है, फिर उनमें भी प्रेमी जो अनंत प्रेमी राधा कृष्ण के चरणों में अनंत भाव अनंत ममता से युक्त ऐसे महान प्रेमी, तो इन वैष्णवों के चरित्र को कोई वर्णन करे साधु के रूप में साधु के गुणों के रूप में उनके गुणों को दिखाया, फिर गुरु के प्रति निष्ठा भक्ति सेवा की प्रवृत्ति यही भक्तों के जीवन में देखा जाता है कि भक्त तो है पर कितनी निष्ठा है देखते हैं गुरु जी के प्रति, गुरु के प्रति निष्ठा
ही यही एक प्रधान लक्षण होता है भक्तों का सदगुरु सेवा। वैष्णव किसको कहेंगे, भक्त किसको कहेंगे, जिनकी गुरु निष्ठा है, चाहे मर मिल जाए, चाहे वो भोजन की और उमर स्थिति की कथा आ जाए, भले ही उमर स्थिति अब जैसे चुप गाली ले जाए ले जाता जा गुरु को नहीं छोड़ा और न निष्ठा में कमी आई। एक दिन भगवान की प्राप्ति तो हुई था समर्थन गुरु रामदास ने जो रामगढ़ में शिवाजी ने राजा शिवाजी बाघ का दूध दिया बाघिनी का दूध दिया। अरे बाघिनी टाइगर से दूध लाना बड़ा कठिन काम और ऐसे कठिन काम में भेज दिया दूध लेकर गया कैसे निकाल देते शिवाजी बहुत ही नारद टाइगर के पास में नहीं बाघिनी के पास जब बच्चे दूध पी रहे थे बाघिनी के ये भी पहुंच गए जाकर दूध खा लाया बाकी देख कर भी कुछ नहीं हुई तो ये गुरु का आशीर्वाद पर गुरु की कृपा तो देखे कैसे सेवा करते हैं कितनी निष्ठा है। परीक्षा में ही बातें होती है कि परीक्षा में कितना संभव होता है तो गुरु की निष्ठा यही है पापों का बेटा और प्रेमियों का पहचान क्या है कितने कृष्ण के प्रति ममता है राधा जी के प्रति वही देखो किसकी कितनी ममता है वही वाली बात है। ऐसे वैष्णव जो है साधु वैष्णव भक्त से महान प्रेमी महानतम प्रेमी जो राधा जी के प्रति आस लगाए हुए और उनके अनुमतों के चरणों की सेवा करने वाले अनुगत रहने वाले ऐसे रूपानों को भी वैष्णव प्रवर आज से लोग भक्ति प्रमोद पुरी गुरु स्वामी महाराज जी के तिरुभाव तिथि पर वैष्णव लोग प्रकाश करें इसलिए मैं सबसे पहले निवेदन करता हूँ कि हमारे हमारे मतलब में परम को ये मत से मत भक्ति रात कर पहले महाराज जी उनके तक में सुनाए और अनंत रूपी शासन दल प्रवृत्ति विवरण
Bhaktavinda, Matrivinda, Avayashwar and Jatavatavan, Samaratamati Vedanti. आज हमारे शुभ दिन केनना पश्चिम से तत्म दुर्जन मैगन अस्तुत कथा तत्म दुर्जन पश्चिम से सबसे दुर्दिन हे दिन भगवान कथा एवं प्रिय भक्तगण চরিত কথা পরম করে প্রকাশ করে না সেটি দুর্দিন। সুতরাং আজ এই দুদিন এই জন্য যে আজকে একজন মহান পরম বৈষ্ণবের তিরুভাব তিথি এবং তার চরিত কথা শ্রবণ করে আমাদের জীবনে আমরা ভক্তি রাজ্যে প্রবেশ করার সুযোগ লাভ করছি। এই জন্যে আমাদের এটাই সুদিন বলছেন যতদিন পর্যন্ত সৎগুরু কোন জীবের হবে না, সৎগুরু লাভ হবে না, ততদিন এই সংসারের মধ্যে ভ্রমণ করে যেতে হবে। ততদিন পর্যন্ত তার এই ভ্রমণ করবে না, সে হবে না, যতদিন পর্যন্ত এই সৎগুরু লাভ হবে না। গুরু তো এখানে আমরা অনেক পাই, কিন্তু তার মধ্যে একটা সুন্দর শব্দ প্রয়োগ করা আছে সৎগুরু। সৎগুরু যেহেতু শব্দটা আছে তাহলে অসৎগুরু ওই জগতের মধ্যে আছে। সুতরাং এই অসৎগুরুর হাত থেকে রেহাই লাভ করে যারা পূর্ব পূর্ব জন্মে সুকৃতি সঞ্চয় করেছেন তিনি সৎগুরু লাভ করার অধিকারী বা সুযোগ পান। এই জন্য বলছেন যে